हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम बताने वाले हैं इस मॉड्यूल के बारे में। मार्केट में 3 तरह के मॉड्यूल मैंने देखा है। एक ये और ये 5 वोल्ट वाला और एक डिजिटल आईसी वाला भी देखे हैं, जो कि ब्रांडेड टीवी में लगा रहता है। तो आज हम इस दोनों की बात करेंगे, क्योंकि मेरे पास अभी यही दोनों हैं। तो ये बहुत ही काम की चीज़ है। अगर मान लीजिए कि मेरे पास एक एलईडी टीवी है, उसमें साउंड नहीं आ रहा है, साउंड आईसी खराब है, तो उस समय हम क्या कर सकते हैं? कुछ भी नहीं कर सकते हैं, कुछ नहीं करना है। अगर सेम नंबर का आईसी है तो आप लगा लीजिए, वरना ये मार्केट में सब जगह मिल जाता है, तो वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं। इसको बहुत बढ़िया चीज़ है। और इसको लगाना कैसे है अभी बता रहे हैं हम आपको। इसमें देखिए लिखा हुआ है राइट एंड लेफ्ट, राइट एंड लेफ्ट। इधर लिखा हुआ है DC 8-24 वोल्ट। मतलब इसमें 8 वोल्ट से लेकर हम 24 वोल्ट तक इनपुट दे सकते हैं। और इधर देखिए, इधर -R प्लस, मतलब माइनस राइट प्लस -L प्लस माइनस लेफ्ट प्लस। तो लेफ्ट राइट का ये है। और इधर ये इसको वोल्टेज दे सकते हैं, 8 से 24 वोल्ट तक ये है। और यहाँ देख रहे हैं राइट एंड लेफ्ट। तो यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर ये इनपुट है और यहाँ से आउटपुट निकलेगा 2 स्पीकर के पॉइंट पर। 2 स्पीकर लगा रहता है सब टीवी में। तो यहाँ से हम लोग 2 तार जोड़ करके और स्पीकर के पॉइंट पर देंगे। और इसमें रेड राइट एंड लेफ्ट जो है एंड बिचला वाला ग्राउंड है, तो इसमें हम लोग आगे से देंगे, जहाँ से मेन आईसी जो सिग्नल आया रहता है टीवी में, सिग्नल थोड़ा सा हल्का है, एक PF और एक रजिस्टर लग के, तो उस पॉइंट पर या फिर हम जहाँ पर आईसी लगा हुआ है स्पीकर का ऑडियो आईसी, वहाँ पर भी हम चेक कर सकते हैं कि कौन सा इनपुट का पिन है। तो वहाँ पर भी हम लेफ्ट राइट कोई भी किसी में कनेक्ट कर देंगे और फिर आउटपुट में आईसी के जो आउटपुट में कॉइल से होकर के जाता है स्पीकर के पॉइंट पर, तो वह स्पीकर का पॉइंट लेकर के यहाँ पर प्लस माइनस पर जोड़ देंगे, तो अच्छी आवाज़ आने लगेगी। और सेम ऐसा ही ये भी चीज़ है। इसमें भी देखिए ग्राउंड 5 वोल्ट, इसमें 5 वोल्ट दे सकते हैं। और इधर स्पीकर का पॉइंट है और ये राइट एंड लेफ्ट इनपुट है। तो ऐसे ही सेम इसको भी जोड़ सकते हैं जैसे उसमें जोड़े हैं, तो अच्छी आवाज़ देने लगेगी। ये हर जगह मार्केट में उपलब्ध है और कहीं से भी परचेज कर सकते हैं। बहुत अच्छा चीज़ है, काम की चीज़ है। दोनों में से कोई भी लगा सकते हैं आप। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक एंड कमेंट, सब्सक्राइब, शेयर सब कर दें। बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि मेरा जो भी नया वीडियो आए वो आप लोगों तक पहुंचता रहे।